हाय दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल। दोस्तों, अब हम बात करेंगे बहुत पॉपुलर, बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होने वाला शानदार प्रोडक्ट साल्विन कोल्ड टैबलेट के बारे में हम बात करेंगे। दोस्तों, फुल रिव्यू करेंगे, यानी किस बीमारी में हम इसका इस्तेमाल करते हैं ठीक होने के लिए, इसका डोसेज क्या है, इसके साइड इफ़ेक्ट्स क्या है, इस बारे में हम बात करेंगे। दोस्तों, फुल रिव्यू करेंगे। दोस्तों, हम अपना डिस्कशन शुरू करने से पहले मैं आप सबसे यही रिक्वेस्ट करूंगा, अगर आप फर्स्ट टाइम हमारे चैनल पर आए हैं तो ज़रूर हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और पास वाले बेल आइकन को भी दबा दीजिए। मेडिसिन के मुताबिक, स्किन केयर के मुताबिक हमारे आने वाले हर वीडियो आप देख सके। चलिए दोस्तों, हम अपना डिस्कशन शुरू करेंगे। सबसे ज़्यादा कॉमनली इस साल्विन कोल्ड टैबलेट का इस्तेमाल बुखार के लिए होता है और बुखार के साथ आने वाले बॉडी पेन्स के लिए इसका इस्तेमाल होता है और सर्दी खांसी के लिए इसका इस्तेमाल होता है और एलर्जी के लिए होता है और खुजली के लिए और एलर्जी के कारण होने वाले नाक बंद के लिए इसका इस्तेमाल होता है दोस्तों। और रनिंग नोज के लिए होता है, वाटरी आइज के लिए वाटरी आइज के लिए भी इसका इस्तेमाल होता है दोस्तों। यानी कुल मिला के बुखार के लिए, बॉडी पेन्स के लिए, सर्दी खांसी के लिए, एलर्जी के लिए, एलर्जी के कारण होने वाले स्किन रैशेस के लिए, लाल लाल चकत्तों के लिए, खुजली के लिए भी इसका इस्तेमाल होता है दोस्तों। अगर आपकी नाक बंद हो चुकी है तो उस नाक को ओपन करने के लिए भी इसका इस्तेमाल होता है दोस्तों। अगर आपके नाक से आपके आंखों से पानी आ रहा है, उसके लिए भी इसका इस्तेमाल होता है। आपके आंखों के अंदर जलन है, आपके आंखों के अंदर रेडनेस है, तो उसको हटाने के लिए भी इसका इस्तेमाल होता है दोस्तों। दोस्तों, अगर अब इसके डोज के बारे में हम बात करेंगे तो जिसकी उम्र 12 साल है या 12 साल से ज़्यादा है, जो बड़े लोग हैं, वो सुबह शाम इस्तेमाल कर सकते हैं दोस्तों। ज़रूरत के मुताबिक इसको 3 मरतबा भी इस्तेमाल कर सकते हैं दोस्तों, डॉक्टर के सलाह के मुताबिक। और जिनकी उम्र 5 साल से ज़्यादा है और 12 साल से कम है, वो इसको हाफ टैबलेट इस्तेमाल कर सकते हैं दोस्तों, आधी गोली इस्तेमाल कर सकते हैं, वो भी सुबह शाम इस्तेमाल कर सकते हैं दोस्तों। ज़रूरत के मुताबिक इसको भी 3 मरतबा इस्तेमाल कर सकते हैं दोस्तों। दोस्तों, इसके साइड इफ़ेक्ट ये है, बहुत कॉमनली, बहुत रेयरली कुछ देखा जाता है दोस्तों, वो है, सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम है दोस्तों, कॉन्स्टिपेशन का प्रॉब्लम हो सकता है, यानी कब्ज का प्रॉब्लम हो सकता है, या सर दर्द हो सकता है, या पेट के अंदर दर्द हो सकता है, या आपको डिजीनेस हो सकती है और नोसिया भी हो सकता है, या सांस लेने में थोड़ी बहुत मुश्किल हो सकती है, या आपके चेहरे पर सूजन आ सकता है, या एलर्जिक रिएक्शन हो सकते हैं। बहुत रेयरली कुछ ऐसे साइड इफेक्ट देखने को मिलते हैं दोस्तों। अगर आपको ये टैबलेट इस्तेमाल करने के बाद इस तरह के साइड इफेक्ट आप देखते हैं तो इस टैबलेट को इस्तेमाल करना बंद करके एक अच्छे से डॉक्टर के साथ या अपने फैमिली डॉक्टर के साथ कंसल्ट कीजिए दोस्तों। अब हम आखिरी में इसके अंदर इस्तेमाल होने वाले मॉलिक्यूल्स के बारे में, मेडिसिन के बारे में बात करेंगे तो इसके अंदर पैरासिटामोल 500 mg इस्तेमाल हुआ है दोस्तों। एक एंटीपायरेटिक है, एक एनाल्जेसिक की तरह भी काम करता है। और इसके अंदर इस्तेमाल होने वाला दूसरा मेडिसिन जो है पेनिलपेरिन हाइड्रोक्लोराइड 10 mg इस्तेमाल हुआ है। एक नसल डिकंजेस्टेंट मेडिसिन है, यानी बंद नाक को खोलने में ये मदद करता है और सर्दी में भी इसकी मदद करता है दोस्तों। और इसके अंदर इस्तेमाल होने वाला तीसरा जो साल्ट है वो है क्लोरपेनिरमन मलिड इस्तेमाल हुआ है दोस्तों। एक एंटी हिस्टामिन मेडिसिन है, सर्दी खांसी के लिए, एलर्जी के लिए भी इसका इस्तेमाल होता है दोस्तों। इस टैबलेट को बनाने वाली कंपनी का नाम है दोस्तों इप्का कंपनी, इंडिया के टॉप कंपनी में से एक कंपनी है दोस्तों। और इस टैबलेट का प्राइस है 38 रुपीज़ 50 पैसा इसका प्राइस है। 10 टैबलेट वाला स्टिप आके 38 रुपीज़ 50 पैसा इसका प्राइस है दोस्तों। दोस्तों, आखिर में मैं आपसे ये रिक्वेस्ट करूंगा, आप कोई भी मेडिसिन, कोई भी दवाई इस्तेमाल करने से पहले डॉक्टर की सलाह के मुताबिक इस्तेमाल कीजिए। और अगर आपको ये मेरी वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। बाय, सी यू, टेक केयर, थैंक्स फॉर वॉचिंग।